के लिए आपको चाहिए अदरक का एक छोटा पीस, 4 साबुत काली मिर्च, 5 तुलसी के पत्ते और साथ ही में अजवाइन। एक पैन को स्टोव पे चढ़ाइए, उसमें 2 कप पीने का पानी डालिए। फिर इसमें एक अदरक का छोटा टुकड़ा डालिए। अब इसमें 4 साबुत काली मिर्च डाल दीजिए। अब 5 तुलसी के पत्ते काढ़ी के पानी में डालिए। अब इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अब इस पानी को उबालेंगे जब तक ये 2 कप का पानी 1 कप में ना हो जाए। 3 मिनट के बाद आपको इसका रंग हल्का सुनहरी दिखने लगेगा। अब 6 मिनट के बाद इसका रंग और ज़्यादा गहरा होता दिखेगा। अब इस पानी को उबलते हुए 9 मिनट हो चुके हैं और तकरीबन ये तैयार हो चुका है। अब काढ़ी का पानी बनके बिल्कुल तैयार है, गहरे सुनहरी रंग में। इस पानी को अब हम कप में छलनी से छान लेंगे और ठंडा होने छोड़ देंगे बाहर ही। आप इस काढ़े को फ्रिज में रख सकते हैं और सोने से पहले 4 से 5 चम्मच इसको पीना है। इस काढ़े को हफ्ते में 3 बार लगातार लेने से बॉडी में इम्यूनिटी बिल्ड हो जाएगी।